So I'm feeling very comfortable and confident with the treatment. छोड़ो। आउट। मेरे साथ में अविरल हैं और इनको हेडेक माइग्रेन का प्रॉब्लम था और काफ़ी सीवियर था। लास्ट 2 साल से प्रॉब्लम है। काफ़ी इन्होंने डॉक्टर्स को दिखाया डिफरेंट जगह पे और लेकिन कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। कुछ लोग उनको सर्वाइकल बोल रहे हैं, कई लोग उनको कुछ डिफरेंट प्रॉब्लम बोल रहे हैं। फिर जब ये मेरे पास आए मैंने डायग्नोस किया और मैंने बताया कि ये आपको सर्वाइकोजेनिक हेडेक है और वर्टिगो उसी की वजह से होता है आपको। फिर उनके डायग्नोस करने के बाद मैं ट्रीटमेंट दिया। एक तो अभी काफ़ी बेटर फील कर रहे हैं। अभी आप अविरल खुद बताइए कि आपको कैसा फील हो रहा है। मैं लास्ट वीक आया था आपके पास। राइट। लास्ट वीक मेरे को डिजीनेस थी और विजुअल फटीग था काफ़ी और काफ़ी डॉक्टर्स को दिखा रहा था। मैं ऑलरेडी 2-3 डॉक्टर्स को मैंने दिखाया हुआ था। राइट। एंड उसके पहले भी मैंने 2-3 फिजिशियन से कंसल्ट किया हुआ था, बट मुझे ऐसा मतलब इतना कंफर्टेबल ट्रीटमेंट नहीं लगा। देन आई केम हियर सर से मिला। सो अभी तक ऑलरेडी हमारे 5 सेशंस हो चुके हैं और आई वाज टेलिंग इन दिस मॉर्निंग कि 80% मेरी डिजीनेस और विजुअल फटीग बेटर है एंड वी आर कंटिन्यूइंग द सेशंस फॉर नेक्स्ट 1 वीक एज वेल सो दैट कि ये कम्प्लीटली सही हो जाए। सो आई एम फीलिंग वेरी कंफर्टेबल एंड कॉन्फिडेंट विद द ट्रीटमेंट। ओके, तो हम एक ट्रीटमेंट आज करते हैं कायरोप्रैक्टर का। अभी तक सिर्फ मैंने अभी कोई कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट नहीं दिया इनको। अभी तक मैंने इनको कोई भी कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट नहीं दिया। ये फर्स्ट टाइम हम कायरोप्रैक्टर कर रहे हैं। अभी तक मैं सिर्फ इनका C1 C2 वर्टिब्रा को रिलीज़ कर रहा था और उसी पे नीडलिंग कर रहा था। लेकिन आज ये फर्स्ट कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट देने जा रहा हूँ। इसके बाद में आप बताना मुझे कि कैसा फील कर रहे हैं आप। लोअर बैक पेन भी रहता है ना आपको? ठीक है ना। अभी जो था मैं सिर्फ रिलीज़ करने का काम कर रहा था। अभी फर्स्ट टाइम एडजस्ट करके बोन की पोजीशन को एक बार मैंने करेक्ट कर दूंगा तो उससे आपको काफ़ी बेटर फील होगा। नीचे वाला पैर सीधा करो। रिलैक्स छोड़ दो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो। रिलैक्स, ब्रीद इन। वाह, एक और ऐसे होल्ड कर रखो, पकड़ कर रखो फिंगर्स को। लंबा सांस छोड़ो। वेरी गुड। इसको नीचे ही रखना, हिलाना नहीं, ठीक है। फोरहेड डाउन करो और नीचे नीचे करो। इसको ऐसे कर दो, बिल्कुल रिलैक्स। ये सो रहा है अभी भी। रिलैक्स, ब्रीथ, रिलैक्स रिलैक्स, ब्रीद इन। लंबा सांस लो, छोड़ो। वेरी गुड। क्लिक सुनाई दे रहा है ना आपको? हाँ इधर भी सो रहे हैं। हाँ, यही सो रहा है बस। रिलैक्स, ब्रीद इन, शोल्डर ड्रॉप।
लास्ट छोड़, बिल्कुल लूज छोड़ो। इधर रखो हाथ दोनों ऐसे, पुश करो मेरे एल्बो पे, पुश करो। वेरी गुड। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, वाह। कैसा फील कर रहे हो? बढ़िया। रिलैक्स। दोनों पैर ओपन कर लो हल्का सा, प्रेस तो नहीं हो रहा है नेक पे। हल्का ब्रीद इन, आउट, बस। ये एडजस्टर से मैं करेक्शन दे रहा हूँ C1 वर्टिब्रा पे। हैवीनेस कम हो गई, आंखों के सामने एकदम लाइट रिलैक्स लग रहा है? बिल्कुल है जी। ठीक है। मैं आपको ना एक्सरसाइज बता रहा हूँ, और ये एक्सरसाइज आपको घर पे भी करना है। और कोई भी, किसी को भी अगर सर्वाइकोजेनिक हेडेक होता है और इस तरह का वर्टाइगो, चक्कर आना, इस तरह की प्रॉब्लम किसी को भी हो रही है, तो आप ये एक्सरसाइज अगर करते हैं तो ये घर पे कर सकते हैं। आपके पास इस तरह का बेल्ट नहीं होगा तो आप इसकी जगह आप घर पे कोई पतला सा कपड़ा लेके, टॉवल लेके उससे भी कर सकते हैं। आपको ये यहाँ पे फर्स्ट वर्टिब्रा, जहाँ ये आपका बोन, आपका ये जो स्कल है, जहाँ ये एंड होता है, ठीक है, स्कल एंड होता है, उस जगह इसको रखना है। ठीक, वहाँ से मैंने स्कल के नीचे आते हुए स्कल के जस्ट नीचे रख लिया। दोनों हाथ से इसको पकड़ लीजिए, जैसे आप किसी को भी टॉवल को ऐसे पकड़ सकते हैं, दोनों हाथ से इस तरह से पकड़ के रखना। इसको बिल्कुल आई लेवल पे रखना है, ऐसे, ठीक है। बॉडी सीधा रखो, आई लेवल पे रखो, और धीरे धीरे जब आप नेक को ऊपर की तरफ मूव करेंगे, साथ साथ में हाथों को भी मूव करेंगे। बेसिकली ये आपके आई लेवल पे रहना चाहिए। नीचे की तरफ आइए, फिर ऊपर जाइए, ऐसे 8 से 10 बार इसको रिपीट करेंगे इस एक्सरसाइज को, तो आपका चक्कर आना, वर्टाइगो, ठीक है, वॉमिटिंग फीलिंग सेंसेशन जो है वो काफ़ी कम हो सकता है, अगर वो बहुत क्रॉनिक नहीं है तो। ठीक है, एक सेकेंड एक्सरसाइज इसी में करना है। आपने यहीं वहाँ पे रखना है, उसी जगह पे रखना है इसको, ऐसे इस हाथ को नीचे की तरफ रख दीजिए और हल्का सा आई लेवल पे ही रखना है इसको रखते हुए, और ऐसे रोटेट करना है। नेक को रोटेट करना है, इसको रोटेट नहीं करना है, नेक को रोटेट करना है। नेक रोटेट करिए, साथ में ये भी मूव करेगा, साइमल्टेनियसली मूवमेंट होगा। इसको नीचे कर दीजिए, हाँ, फिर ले जाइए, लेके जाइए, लेके जाइए, लेके जाइए, वापस लाइए, वापस लाइए, वापस लाइए, वापस लाइए, फिर लेके जाइए, ले जाइए, ले जाइए, ले जाइए, हाँ, वापस लाइए, वापस लाइए, वापस लाइए, वापस लाइए, सेम अपोजिट साइड में। ठीक है, 5 बार इधर राइट में, 5 बार लेफ्ट में, दोनों तरफ इस तरह से करेंगे आप इसको। ठीक है, ऑल राइट। ये एक्सरसाइज आप कोई भी कर सकता है, उससे काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगा। अब मैं जा रहा हूँ ऑक्सीपिट पे निडल करना है। ठीक है, जहाँ पे ऑक्सीपिट है वहाँ पे बीच में बिल्कुल हाथ रखूँगा स्पाइन के, और उससे एक फिंगर राइट की तरफ इधर 45 डिग्री tilted. One more needle on the same place. Same opposite side में। One more needle. इस तरह से 4 निडल लगा के छोड़ूंगा। ये 10 मिनट के लिए लगा के रखूंगा, 10 मिनट बाद निकाल दूंगा। ठीक है, टर्न करके देखो फास्ट, राइट लेफ्ट, ठीक है ना। बेटर फील हो रहा है ना? कितना बेटर फील हो रहा है अभी? मतलब वही पहले से अराउंड 80% बेटर है जिस कंडीशन में था मैं। ओके, और अभी ट्रीटमेंट देने के बाद में, ये ट्रीटमेंट के बाद बेटर फील हो रहा है, मतलब बॉडी बड़ी फ्री फील हो रही है। आंखों के सामने जो हैवीनेस थी नहीं है। तो अब आपका 80% माइग्रेन ख़त्म हो गया है। आपकी जो विजुअल, आप
कई बार ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को भी दिखा चुके ना, कई आँखों के डॉक्टर को भी दिखा चुके हैं ये कि इनका विजुअल फटीग रहता था। तो सब अलग अलग डायग्नोस कर रहे हैं, कोई बता नहीं रहा कि सर्वाइकल की वजह से हो रहा है। ठीक है, इसको बोलते हैं सर्वाइकोजेनिक हेडेक। ये जो फर्स्ट 2 वर्टिब्रा होती है ऊपर की, ये अपनी पोजीशन को चेंज कर देती है। ठीक है, और उसकी वजह से ये पेन होने लगता है। तो मैं इनका फर्स्ट 2 वर्टिब्रा फर्स्ट विजिट से ही करेक्शन कर रहा हूँ। उसके बाद अब काफ़ी बेटर हो गया है इनका। अभी 2-3 विजिट और करेंगे, लेट्स सी अब कितना और इम्प्रूव होता है, फिर हम बताएंगे आपको। थैंक यू।